जी दोस्तों, रेडिएटर के बाद हमने ये हॉसेस खोल लेनी है। एक इसे देखो, ये बाहर हॉस खोल लेनी है और ये कनेक्टर है वाइट कलर का जो फ़ैन के साथ है, वो भी मैं दिखाता हूँ, दिख नहीं रहा होगा, उसको खोलना है। और इधर की भी एक हॉस खोलनी है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, दिखाता हूँ ये वाली हॉस। ठीक है जी दोस्तों, अभी मैंने हॉस खोलने के लिए इस पर WD-40 स्प्रे कर दिया है। उससे क्या होता है, ये जो हॉसेस होती हैं बहुत सॉफ्ट हो जाती हैं। मैं दिखाता हूँ, इसमें मैंने थोड़ा सा WD-40 स्प्रे किया है। उससे क्या है यार, कैमरा पकड़ने के लिए भी कुछ चाहिए बता। अरे बाप रे, आधा कूलेंट तो चलो वेस्ट हो गया, अब जाने देते हैं। थोड़ा बहुत प्रोसेस में होता है तो वही WD-40 ज़रूर लगाएं। और जैसे मैं आपको एक कनेक्टर बोल रहा था, वो ये कनेक्टर सामने आ गया। ये कनेक्टर किस चीज़ का है, पंखे का है। तो इसको ऐसे दबा के डिस्कनेक्ट कर लें, पंखा भी गया। अब मुझे एक हॉस डिस्कनेक्ट करनी है, तो ये रेडिएटर अपना सारा का सारा बाहर आ जाएगा। ठीक है, वो हॉस कौन सी है वो भी दिखाता हूँ। इस सॉस पे मैंने WD-40 लगा रखा है। तो इससे क्या होता है, थोड़ी ये हॉस जो होती है थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है। ये देखिए अपने आप हो गई, ये आ गई, रेडिएटर आ गया बाहर। ठीक है जी दोस्तों, अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, ये जो है आई मीन टू से नीचे से जो इसका वो है क्या कहते हैं, स्पार्क प्लग की जो कैप है, हम उसको खोल रहे हैं। ये वाली जो कैप है, देखिए सीधा इसको कर देना है। तो ऊपर भी जगह कम होती है, तो थोड़ा ध्यान से खोल के ऐसे साइड को निकाल सकते हैं। अब चाहे तो आप इसकी इग्निशन कॉइल ही पूरी निकाल दें। निकालने के लिए एक सच कनेक्टर लगा होता है इग्निशन कॉइल को, कई बार चीज़ें याद नहीं रहती हैं, दिखाता हूँ कौन सा है वो। या ये देखिए, इसका कनेक्टर है। तो मुझे इसका कनेक्टर चेक करना है, कनेक्टर डिस्कनेक्ट करना है। तो ये पेज कस से इसको यार थोड़ा सा दबाएंगे, ऑटोमेटिक ये बाहर को आ जाएगा। ये लो, पूरी की पूरी इग्निशन कॉइल आप बाहर निकाल लीजिए ऐसे। ये लो, ठीक है दोस्तों, इस तरह से। हाँ जी दोस्तों, ये मेरा टॉपिक है, ये इग्निशन कॉइल ये करती क्या है, ये गाड़ी में हाई वोल्टेज जनरेट करती है। अब बात आती है हाई वोल्टेज जनरेट क्यों करनी है। हाई वोल्टेज इसलिए जनरेट करते हैं क्योंकि जो स्पार्क प्लग होता है उसका जो एयर गैप होता है उसमें से बिजली ट्रांसफ़र करनी है, तो हाई वोल्टेज चाहिए होती है। तो इसका एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, बहुत प्रैक्टिकल सा। ये आप ऊपर 3 तारे दिख रहे हो बिजली की, कितने गैप के साथ है। उसका रीज़न यही होता है, जो गैप होता है इसलिए मेंटेन किया होता है कि हवा में उसकी जो बिजली है ट्रांसफ़र ना हो जाए। तो इसलिए वो एयर गैप में से हमें बिजली भी ट्रांसफ़र करनी है, तो उसका एयर गैप मेंटेन करना है। हाई वोल्टेज के थ्रू वो बिजली ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो वही चीज़ स्पार्क प्रोड्यूस करती है। ज़्यादा गैप हो गया तो भी बिजली पास नहीं करेगी। एक स्पेसिफिक, अगर ज़्यादा गैप है फिर HT कॉइल भी हैवी होनी चाहिए। तो इस तरह से देख के दोस्तों, ठीक है दोस्तों, देखो मेरा चैनल। तो दोस्तों अब मैंने स्पार्क प्लग भी का मतलब जो कैप है वो निकाल लिया। अब मैंने ये 4 नट खोलने हैं, 1 2 3 4, ये खोलने हैं मुझे भी। जी हाँ दोस्तों, अभी मैंने उसके 4 नट खोल लिए हैं। अभी मुझे क्या है, ये वाला हेक्स नट निकालना है। ये मैं कहाँ यूज़ करूँगा ये भी मैं आपको 2 मिनट में बताता हूँ। जी दोस्तों, ये मैंने हेक्स नट किस लिए निकाला ये मैं बताता हूँ अभी। ये देखिए, ये इसलिए निकाला है। तो अब इसको खोलने का मतलब क्या है ये भी मैं बताता हूँ। अंदर जो इसके शाफ्ट है उसको मैं घुमाऊंगा, उससे मुझे क्या पता लगेगा, उससे ये पता लगेगा कि यानी टाइमिंग सेट करने के लिए मैंने इसको खोला है।
इसका टॉप वाला भी अभी मैं खोलने वाला हूँ, ठीक है। चलो दोस्तों, ये खोल लेना है, ये खोलना ज़्यादा ज़रूरी है। रीज़न क्या है वो बताता हूँ, 1 मिनट। इससे हम लोग टाइमिंग सेट करेंगे। अब कैसे सेट करोगे वो भी बताता हूँ। इस नट को एक साइड पे रख लें। देखो इसमें एक निशान होता है, तो ये विजिबल हो पा रहा होगा या नहीं हो पा रहा, लेकिन जब ये बाइक न्यूट्रल होगी तब वो दिखाई नहीं देगा। तो मैं एक बार गियर में डालता हूँ, गियर में डालूँगा, दूसरा, तीसरा, चौथा डल गया है, 5वां डाल दिया मैंने। 5वें में थोड़ा रिमूव कर रहा है। 6वां डाल दिया मैंने। मुझे टाइमिंग सेट करनी है, मैं पहले ऊपर वाला कवर भी खोल देता हूँ। जब प्लग व्लग खुला होता है ना दोस्तों, तो थोड़ा सा इजीली टायर घूम जाता है। वैसे अभी भी घूम रहा है, पर थोड़ा स्लो स्पीड में घूम रहा है। अब चलो 1 मिनट, मैं ऊपर से कवर खोल के दिखाता हूँ क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। एक मिनट रुक जाओ, मुझे कवर खोलना है। ये देखिए किनारे बने होते हैं इसके, तो जिसका हैंडल पीछे से ख़राब हो सकते हैं। तो ये लो, थोड़ी चोट करें और थोड़ा पेशेंस रखें, धीरे धीरे इसको ऊपर करें। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसकी जो गैसकिट वगैरह है वो ख़राब ना हो जाए। ये रबड़ की गैसकिट होती है, देखिए नीचे, ये देखिए दिख पा रही होगी, थोड़ी सी दिख रही है। ये गैसकिट का जरूर ध्यान रखें। और ये देखो पीछे से एक पाइप को छुड़ाना ना भूलें। पीछे देखिए एक पाइप जुड़ी हुई है, इसे खोल दें, पीछे से थोड़ा पीछे कर देते हैं। दो हाथ चाहिए अभी। मैंने पाइप पीछे से निकाल दी है, इस कवर को निकालना भी इजी हो जाएगा। चलो आ गया। खोल दिया मैंने अब इसको। ये चीज़ मैं कह रहा था, ये देखिए। अब एक चीज़ पहले चेक कर लेते कि इसमें ऑयल प्रॉपर आ भी रहा था कि नहीं आ रहा था। वैसे तो लग रहा है प्रॉपर ऑयल आ रहा था, ठीक है। तो मैं टाइमिंग का कह रहा था, मैं ये चीज़ कह रहा था, मैंने गियर में डाल दी है गाड़ी। ये देखिए मैं टायर को घुमा रहा हूँ 6वां गियर डाल के, से वो भी ऊपर चला गया। से करता हूँ, बताता हूँ प्रॉपरली। देखो देखते रहिए टीम में इसको।
प्रॉपर। अब दूसरी तरफ से देखते हैं। हाँ जी दोस्तों, अभी ये गाड़ी में से आ रही है थोड़ी बहुत नॉइस। तो इसको सॉर्ट आउट करते हैं अभी। सबसे पहले क्या करना है, खोलते हैं कूलेंट वूलेंट, तो चेक करते हैं क्या दिक्कत है। तो सबसे पहले कूलेंट खोलने के लिए हमें 8 नंबर का स्क्रू दिया होता है नीचे। वैसे मैंने ऑलरेडी 8 नंबर से यूज़ कर लिया है। बॉटल रेडी रखें इसके लिए। हेलो, नहीं चल सकूंगा तुम्हारे बिना मैं, मेरी तुम आदत। हाँ जी दोस्तों, अभी मैं इसका कूलेंट का नट यूज़ किया है। ये देखो, अभी तो नहीं आएगा, लेकिन जब मैं इसको खोलूँगा ना ऊपर से, तो ये देखिए दोस्तों, अभी कूलेंट का नट मेरे हाथ में है। ये नीचे कूलेंट नहीं आएगा, तब तक नहीं आएगा जब मैं ऊपर से इसको खोलूँगा। मैंने प्लास ले लिया, ये रेडिएटर की कैप लूज़ करूँगा। देखो, ये मैं रेडिएटर की कैप लूज़ करूँगा तो नीचे से पानी आना, नीचे से कूलेंट आना शुरू हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा बहुत शुरू हो गया, ये बूंद बूंद शुरू हुआ। अभी देखिए ऊपर से कैप लूज़ कर रहा हूँ। प्लास से ही करना पड़ेगा, बहुत टाइट है, देखना। शुरू हो गया, कूलेंट आना शुरू हो गया। इस कूलेंट को लेकर सबसे पहले तो इसको कहीं सेफ जगह पे रख दें, इसलिए बूंदाबांदी तो आ रही है। ये दोस्तों, अभी रेडिएटर को खोलना है। रेडिएटर खोलने के लिए क्या करना है, ये लो लिया, एक रखा नीचे, दूसरा स्टीयरिंग को हैंडल को घुमाना पड़ेगा, ये गया दूसरा, दूसरा, ठीक है। इस तरह से चारों नट खोल लेने हैं, 1 2 3 ऊपर से हैं, 3 4, ठीक है। हाँ जी दोस्तों, मैंने भी चैन टेंशनर से चैन को लूज़ कर दिया है। ये लॉक लगाया हुआ है टेम्परेरी, देखिए। पहले टेस्ट पेन से इसको क्लॉकवाइज घुमा लिया है, क्लॉकवाइज यानी घड़ी के डायरेक्शन में। फिर लॉक करने के बाद ऐसे चाबी फंसा दी है, ठीक है। इससे क्या होगा, ये लॉक हो गया है। अब ये देखिए टाइमिंग चैन जो है बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो मैं इसका टाइमिंग चैन अभी सेट करूँगा पूरा। तो ये देखिए टाइमिंग थोड़ी आउट है, इसको सेट करते हैं सबसे पहले। अच्छा दोस्तों,
दोस्तों अभी हमने ऊपर का कवर निकाल दिया है, ये देखिए। तो अब क्या करते हैं, इसको करने के लिए मैंने जैसे इसको उठाना है, अब ये उठाया और सबसे पहले एग्जॉस्ट वाली कैम निकाल दी। ठीक है, एग्जॉस्ट वाली कैम में ये शिम्मे देखिए, दोनों शिम्मे पड़ी हुई है। अभी क्या है, लास्ट टाइम मैंने इन शिम्स को उल्टा कर दिया था, उल्टा इन द सेंस मैंने खुद के लिए किया था, तो दोबारा से मैं इनको दूसरी तरह ही रख दूँगा। चलिए अभी मैं शिम्स को निकालता हूँ। एक वो मैग्नेट वाला फड़ा देगा तो हाँ भी प्यास सामने ही है। ये दोस्तों ये शिम्स होती हैं इसमें, ये देखिए आप। अभी पता नहीं है शेडो में विजिबल हो पा रही है कि नहीं, ये जो गोल गोल टिक्की सी होती है इसमें रखी हुई, तो मैं इनको अभी तो निकाल नहीं रहा हूँ। तो इन शिम्स के अकॉर्डिंग ही सब होता है। तो चलिए अब ये फिंगर फॉलोअर्स होते हैं इसके ऊपर, तो करते हैं इसका चैप्टर क्लोज। ठीक है, सब हो गया। अभी इससे मैं सब सेट कर रहा हूँ, इसकी टाइमिंग सेट कर रहा हूँ। चलिए अभी टाइमिंग सेट करते हैं। तो सबसे पहले मैं एग्जॉस्ट कैम रखता हूँ इस पर। सबसे पहले मैं इनटेक वाली कैम रखता हूँ जिस पे अपना क्या कहते हैं उसको, डीकम्प्रेसर वाला नहीं लगा हुआ है। डीकम्प्रेसर यानी यहाँ पे एक ब्लैक सा लगा होगा एग्जॉस्ट वाली पे। ये देखिए, ये रख गया। ये टापा खोलन का मतलब ये आ, ये थल्लों चैन लत्थ जे ना फिर छाड़नी भी औखी हो जानी ना, ये थल्ले उतर गई दे। इत्थे अभी ये दोस्तों एग्जॉस्ट वाली कैम है जिस पे ये लगा होता है, तो इसको डालते हैं। ग्रुप च पा देगा आ रही थी कोई आंदा नहीं है कि हाँ मेरे को प्रॉब्लम है कोई भी कहते तो होंगे यार टाइम भी तो चाहिए ना सब चीज़ों का। खोल दिया 390 का खोल ही देगा, बाकी जरा नहीं 200 तो सेम आ, नहीं ले आरसी भी सेम आ। खर्चे वो है ना ज़्यादा खिला रहा है बड़ा इंजन तो सही नहीं है। बस ਇਹੋ ਹੀ ਆ ਮਿਹਨਤ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। नहीं समझा गल। यस यस आ गया चावल डालो, आ गया मैं। यस इधर ही हूँ, यहाँ हूँ बड़े बाबा के पास, इधर हूँ। यस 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 वहीं फोड़ ले वहीं। खाना खाया तूने? हाँ आ गया। खाना खाया? खाना खाया तूने? चल खाना नहीं खाया? रात को फोड़ दियो रात।
हाँ जी दोस्तों, अभी मैंने क्या किया है, ये इसका साइड का ड्रेन बोल्ट मतलब खोलकर थोड़ा ऑयल ड्रेन कर लिया है। उसका रीज़न क्या था यार, ऑयल काफ़ी गंदा हो जाता है जब हम सपोज़ करो ऐसा काम करते हैं। तो अभी मेरा प्लान है ये साइड वाला जो अपना क्लच कवर है इसको भी चेंज कर देते हैं। तो इसको चेंज करने के लिए क्या है, सबसे पहले चेंज करना है और मुझे इसकी टाइमिंग भी मैच करनी है। तो बिल्कुल ध्यानपूर्वक ये चाबी लगा के ऐसे खोल लेने का है, ठीक है। ये मैंने खोल लिया, ये अब मुझे क्या है, इसके जो सारे स्क्रू हैं वो लूज़ करने हैं। तो लूज़ करने का तरीका क्या है, वही अपने पास क्या कहते हैं, लूज़ करने के लिए सारे नट खोलने पड़ेंगे, तो ये ऑटोमेटिक क्लच कवर बाहर आ जाएगा। तो खोलते हैं इसको। ठीक है दोस्तों, खोलते हैं उसका क्लच कवर। तो क्लच कवर में एक दिक्कत ये टूट गया था मेरे से, तो तुक्का तुक्का गिरता है वैसे अभी भी। ओहो टाइट हो रहा है। एक, दो, तीन, इसको सही तरह से फंसा कर ही खोले, नहीं तो एक दिक्कत आती है। इसके भी जो मतलब इसके जो एजेस हैं ख़राब हो जाती हैं। काम बहुत जल्दी होता है। देखिए ये नहीं फिट हुआ तो इसको दबाकर तो ये सारी डॉल पता नहीं कहाँ से निकली है। यार पता नहीं यार, इंजन में जो टिक टिक की आवाज़ थी शायद यही होगी। तो क्या बताऊँ मैं, ये देखिए डॉल निकली है। तो मैं सोच भी रहा था यार ये डॉल कहाँ गई है, तो इसके बीच की डॉल थी, एक टाइम की बात है। तो ऐसी गलती कभी नहीं करना यार। इंजन ऑयल में से डॉल आ रही है, पता नहीं कितना नुकसान किया होगा इसने। शायद टिक टिक की आवाज़ भी सीखी हो, मैं ये भी नहीं बोल सकता। चलो एनी हाउ, जब मैंने अपना खोल ही लिया इसको खोल के फिर देखते हैं, ठीक है। तो अभी दोस्तों मैं क्लच कवर खोल रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, क्लच कवर खोल लिया है। ये जैसे मैं बता रहा था कि एक बार क्लच कवर मेरे साथ टूट गया था, तो यहाँ से मैंने सेट किया है, ठीक है। चलिए ये देखिए, ये मुझे ऊपर से थोड़ी गड़बड़ लग रही है, ठीक है। करते हैं उसको सेट, एक पॉइंट सेट करना पड़ेगा ये, ठीक है। फिर करते हैं, नीचे से भी सही है। अभी देखिए इसकी मार्किंग का क्या होता है, ये एक एरो होता है, ये पता नहीं आपको विजिबल हो पा रहा होगा। ये देखिए एरो है एक, बॉडी में भी एक एरो है, उसके साथ मैच करना होता है। मैं अभी टच करवाता हूँ उसके साथ। ये वाले एरो की बात कर रहा हूँ, ये देखिए जहाँ पे मेरा ना उंगली है जस्ट उसी के नीचे है, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है। ये सामने बॉडी पे जो है उसके साथ मैच करना है। तो खोलते हैं ऊपर वाले कवर्स, फिर से बात करते हैं नेक्स्ट स्टोरी को शुरू। चलिए तो मैं 8 स्क्रू खोलने वाला हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी 8 हैं। ये अंदर से पता नहीं अभी दिख रहे होंगे कि नहीं दिख रहे होंगे, यहाँ से लाइट मार के दिखाता हूँ। ये इस टाइप के हैं 8 नंबर के, इस टाइप के 8 नंबर के, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो खोलते हैं इनको, ये रैकेट से खोलते हैं, जगह कम है, थोड़ा सा मेहनत का काम है। ये देखो, और एक चीज़ यार मैं बताना भूल गया, ये काम करने से पहले हमें ये चैन टेंशनर को भी लूज़ करना है। चैन टेंशनर को लूज़ करने से क्या होगा, हमारी जो चैन जो स्ट्रेस में है, ये देखिए पूरी टाइट है अभी, तो ये लूज़ हो जाएगी, ठीक है। तो
बताता हूँ वो भी कैसे करना है। चलिए ठीक है दोस्तों, खोलते हैं। और दोस्तों इसको खोलने से पहले आपको एक ये जिसमें स्पार्क प्लग का होल्डर लगा हुआ है ये भी खोलना है। इसको ध्यान से खोलें, कोई झटका नहीं मारना होता है। ये इसके अंदर स्पार्क प्लग का पूरा यानी लगा होता है, ठीक है। इसको भी साफ सुथरी जगह पर रख लें। चेन टेंशनर का जो होता है सिस्टम ये पीछे से होता है। इसका भी मैं बता देता हूँ किस तरह से लॉक रहता है एक। चलो तब तक मैं पहले सारे स्क्रू लूज़ कर लेता हूँ पहले, तो फिर बताता हूँ क्या